असलम नाजरीन क्या हाल चाल है आप तमाम सबके आज की खबर है इंडोनेशिया के हवाले से है कि इंडोनेशिया में लॉकडाउन तोड़ने वाला टॉयलेट साफ करेगा बाथरूम साफ करेगा अगर कोई लॉकडाउन तोड़ेगा इंडोनेशिया के अंदर से ये खबर आई है शहरीों की जानब से मक्सलसल लॉकडाउन की खिलाफ वर्जियों पर जकारता हुकूमत का एक्शन बाहर घूमने वालों से सड़कें भी साफ़ कराई जाएंगी जुर्म का इरतकाम दोबारा करने वाले को कैद और जुर्माने की सजा भी भुगतनी होगी इंडोनेशिया की हकूमत ने लॉकडाउन के की मसलसल खिलाफ वर्जियों पर सख्त इकदाम उठाए हैं जिसमें कानून शिकनों से जिसमें कानून शिकनों से माशरे में साफाई का काम लिया जाएगा इब्तदाई मरल में लॉकडाउन तोड़ने वालों के लिए दारकूमत जकार्ता में टॉयलेट और सड़कें साफ करने और म्यूनसिपल हुकाम की मदद के लिए कचरा उठाने की सजाएं दी जा रही हैं ताहम ताकि अवाम को शूर आए कि हुकूमत ने कोरोना की रोकथाम के लिए जो अवानी बनाए हैं वह खुद उनकी फलाह बहबूद के लिए हैं हकूमती ऐलान में अवामन्नास को मतनबा मत किया गया है कि अगर समाज की सफाई की सजाओं को बुरकर के बावजूद इन अफराद ने दोबारा लॉकडाउन की खिलाफवर्जी की तो इनको ढाई लाख इंडोनेशिया रुपये चौबीस अमरीकी डॉलर जर्माना आयद किया जाएगा और तीन रोज के लिए जेल यात्रा भी भेजा जाएगा जे, जे, जेल जेल यात्रा हो जाएगी उनको इंडोनेशिया दारकूमत जकार्ता से मिली इतलात में बताया गया है कि अब तक 2000 हजार अफराद कोरोना कवानीन की खिलाफवर्जियों पर सख्त वार्निंग लेटर जारी किए गए हैं मुलजमान में से 700 नौजवानों को टॉयलेट की सफाई सुथराई के लिए म्यूनसल हकाम की मैत में मुख्तलिफ अवामी वाशरूम्स और बस स्टेशनों की जानब मुकर्र कर दिया गया जहाँ इनको टॉयलेट साफ और सफाई के लिए केमिकल डिटर्जेंट और डिटर्जेंट और, और कपड़ों समेत ब्रश भी फ्राम किए गए किए गए हैं यहाँ हुकाम और पुलिस की निगरानी में इन नौजवानों ने से अवी बैतुलखला की सफाई करवाई और इस काम की तकमील के बाद इनसे माफीनामा भी लिखवाया गया और मुस्कबिल ऐसी किसी कानून की शिकनी से ग्रेस का वादा भी लिया गया है इसके बाद इन तमाम नौजवानों को इनके घरों भेज दिया गया जबकि कोरोना वायरस के खिलाफ में आइसोलेशन और लॉकडाउन के खिलाफ वर्जियों और कर्फ्यू तोड़ने वालों की पादाश में पकड़ी जाने वाली खातिन को सड़कों पर कचरे की सफाई की तरबियत दी गई और इनसे महदात तरीके से महमूद महदूद पैमाने पर सड़कों और बसों समेत गाड़ियों की सफाई का काम भी लिया गया जिसके बाद इनकी रजिस्ट्रेशन करके इनसे भी माफीनामा लिखवाया गया है और इन्हें घर जाने की इजाजत दे दी गई जकार्ता पोस्ट के मुताबिक उन्होंने बताया है कि इंडोनेशिया दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां आवाम बड़े लाओबाली हैं जिनको कोरोना कवानी और रसूलों पर ए, अमल करवाना जो है शेयर लाने के मतराज मुतरादि समझा गया है जरीदे का कहना है कि इंडोनेशी जजायर में कई जिला में जस्मानी फासला बरकरार रखने के खिलाफ वर्जियों पर पहले भी दिलचस्प सजाएं दी जा, जा रही हैं जिनमें कई जिला में, में रात के अंधेरे में छा जाने के बाद रात का अंधेरा छा जाने के बाद हकूमती अहकाम पर भूतों को गोश्त की भूतों को गश्त की इजाज़त दी, दी गई है क्योंकि इंडोनीशियवाम भूत प्रीत से बहुत डरते हैं इसलिए की नकली भूत हिकमत अमली भी कामयाब रही है जबकि समात्रा जजायर में कई इजला में हुकूमत ने पुलिस की मदद से इन तमाम नौजवानों को लॉकडाउन की खिलाफ वर्जियों पर इनको भूतों का मस्कन कहलाए जाने वाले खाली मकानात में रात भर गुप्त पंधेरे में अकेला बंद करने की सजाएं भी दी हैं। ये सजाएं इंतहाई मौसर साबित हुई हैं क्योंकि जब भी किसी मर्द या औरत को घसीट कर भूत के मस्कन में बंद कर दिया जाता था तो इसके खौफ के मारे गिगी बन जाती थी और वो चीख पुकारोजाय करते थे कि इन्हें अंदर बंद ना किया जाए और वो जमानत देने और जुर्माना भरने को तैयार हैं <laughs> आइंदा लॉकडाउन की खिलाफवर्जी नहीं करेंगे इंडोनेशिया मीडिया ने मजीद बताया कि हुकाम ने कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए वज़ा करदा तरीक़ार की खिलाफवर्जी करने वालों को समाजी नोयत की सजाओं में कोई नरमी न बरतने का ऐलान किया है और कहा है कि कोरोना वायरस की वजह से इंडोनेशिया अवाम को संगीन खतरा लाक है लेकिन अवाम की जानब से अपनाया जाने वाला ये रवैया नाकबले बर्दाश्त हो चुका है कि हर कोई अपनी बीवी या खानदान वालों के साथ शहर में निकल पड़ता है इसलिए हुकूमत ने लॉकडाउन को मजीद सख्त बनाने के लिए इकदाम और जर्मानों का ऐलान किया है जिसके तहत शहर में लॉकडाउन और आयद करदा जसमानी फासला बरकरार रखने के असूलों जवाब की पहली बार खिलाफ वर्जी करने वाले अफराद को अवामी और सरकारी दफातर के टॉयलेट साफ करने की सजा दी जाएगी मकामी मीडिया के हवाले से उकाम ने बताया है कि फिलहाल सजा दारुल जकार्ता और उसके तक महदूद है लेकिन इसमें जल्द ही दीगर शहरों को भी शामिल कर लिया जाएगा मकामी मीडिया के मुताबिक यह सजा लॉकडाउन के खिलाफ खिलाफवर्जियों पर एक सिलसिलावार सजा का हिस्सा है जिसका मकसद पूरे इंडोनेशिया में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने रोकना है वाजह रहे कि इंडोनेशी दारकूमत जकार्ता जनूबी मशरकी एशियाई ममालिक बड़े शहरों में से एक है और हकूमत यहाँ कोरोना वायरस का फैलाव को रोकथाम के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रही है इस सिलसिले में इंडोनेशिया हुकूमत की जानब से ऐलान किया गया है कि जो लोग मास्क के बगैर सड़कों पर निकलेंगे इन्हें मौके पर ही ढाई हज़ार इंडोनेशी जुर्माना किया जाएगा और जिसमानी दूरी का ख्याल ना रखने वाले अफराद से बिला तखसीस सरकारी इमारतों और मका अवा मकाम में सफाई बिलखसूस टॉयलेट साफ करने की सज़ाएं दी जा रही हैं मिलते हैं अगली खबर के साथ मुझे इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज